विंटर्स में बारिश और बारिश में ठंड और सर्दी जुकाम संग संग। यस, अनफॉर्चुनेटली पिछले कुछ महीनों में कफ, कोल्ड, फ्लू, अस्थमा जैसे इश्यूज बहुत बढ़ गए हैं। आवर बॉडीज आर स्ट्रगलिंग टू कोप विथ मेनी वेदर चेंजेस। बट इस बदलते मौसम में व्हाट विल हेल्प यू कंसिस्टेंटली इज निसर्ग हर्ब्स का रेस्पिरेट। इस आयुर्वेदिक सोल्यूशन में है आंवला, नीम, तुलसी, लिकरिश जैसे हर्ब्स जो रेस्पिरेटरी इश्यूज से फाइट करने में आपकी मदद करते हैं। साथ ही इम्यूनिटी बिल्डिंग और ब्लड प्यूरिफिकेशन का ज़रूरी काम भी रेस्पिरेट करता है, जिससे बॉडी अंदर से स्ट्रांग होती है। और डोसेज, जब इन्फेक्शन एक्टिव हो तो 2 टैबलेट्स ट्वाइस अ डे, रिकवरी और मेंटेनेंस के दौरान 1 टैबलेट ट्वाइस अ डे। तो मौसम जैसा भी हो, अपने आप को हमेशा स्ट्रांग रखें निसर्ग हर्ब्स के रेस्पिरेट के साथ।